अगर हिले तो गाय समझो। पकड़ा गया। बंदूक तो बड़ी प्यारी है। तुम्हारे सीने पर वो क्या है? एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है। उससे क्या चलता है? अगर मैं आयरन मैन और वॉर मशीन बनाता तो अब उसे आयरन पेट्रियट कहते हैं। ये तो और भी कूल है। ना नहीं है। जाने दो, मैं इसमें एक और चीज लगा देता। रेट्रो रिफ्लेक्टिव पैनल्स, जिससे ये गायब हो सकता। तुम इसे गायब करना चाहते हो? कूल है ना? हाँ अच्छा आइडिया है, हो सकता है मैं बना। नाम क्या है उसका? किसका? उसका जो तुम्हें स्कूल में तंग करता है, क्या नाम है? आपको कैसे पता? मेरे पास एक चीज है, इसे उस तरफ घुमाओ, आराम से बटन दबाओ और उसकी दादागिरी बंद हो जाएगी। तुम्हारी गलती नहीं है हार्ली, याद है दादागिरी के बारे में?